दिलों में पैदा करके रोया वो बेचारा, क्योंकि इश्क एक तरफ हो तो सजा देता, और जब दोनों तरफ हो तो मजा देता। पर अफसोस हमारे दिल में इश्क के शोले भड़का कर हम इसे कहते हो कि हमने तुम्हें पहचाना नहीं। अरे हमारी मोहब्बत का सिवा क्या तुम्हारी नफरत है? क्या गम में जुदाई ही हमारा मुकद्दर है? अगर हमसे मोहब्बत थी हमें अपनी वफा दे।